तो सबसे पहले ये वाला साउंड इफेक्ट सुनो, फिर ये वाला। तो ये साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री है, इस पे कोई कॉपीराइट नहीं। तो जैसे कि बहुत लोग फनी मीम, फनी रील एंड फनी वीडियो बनाते हैं, तो आजकल तो बहुत सारा रील का ट्रेंड चल रहा है फनी का। तो वो कहते हैं कि आखिर हम नो कॉपीराइट ये सब साउंड इफेक्ट लाएं कहाँ से, जो ट्रेंडिंग हो, जो हमारे वीडियो में यूज हो। जैसे कि कोई यूज करते हैं तो कॉपीराइट आ जाता है, उनको मोनेटाइजेशन के समय ये दिक्कत करता है उनके चैनल पे। तो ये आज बताएंगे कि बिना कॉपीराइट के, कॉपीराइट क्लेम कुछ नहीं आएगा आपके चैनल पे, सब ये सब फ्री है। और 2 मिनट में आप ये कैसे ला सकते हैं, अपने वीडियो में कैसे यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो आज सारा ट्रेंडिंग फनी मीम्स हम आपको दिखाएंगे, वो भी फ्री। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो में, आगे बढ़ते हैं। तो इसके लिए आप सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउजर या गूगल में चल जाना और जाके सर्च करना माई इंस्टेंस। माई इंस्टेंस सबसे पहला नंबर पर आएगा, उसे ओपन कर लेना। यहाँ आ गया, इस पे जाना है और यहाँ आपको सारा फनी मीम्स सारा मिल जाएगा। ये जो रेड बटन है, ब्लैक बटन है, ये सब पर आप अगर आपको सुनना है तो ऐसे सुनिएगा और ये सुनिए। तो ये सब कॉपीराइट फ्री है, कोई कॉपीराइट नहीं इस पे। तो इसके लिए आपको ये डाउनलोड करने का भी कोई पैसा नहीं, आप इसको वीडियो में यूज कर सकते हैं। ये सुनिए, थोड़ा टाइम लगता है, नेटवर्क इशू रहता है इसलिए। तो इसको डाउनलोड यहाँ से नीचे लिंक है, इस पे क्लिक कीजिएगा और नीचे जाके ये जो डाउनलोड का एरो है, ये डाउनलोड MP3 है, इस पे क्लिक कर दीजिएगा, डाउनलोड हो जाएगा आपका वीडियो। ये आपका साउंड इफेक्ट। फिर जाइएगा और इस पे क्लिक करके डाउनलोड MP3 पे कीजिएगा, आपका साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा। नीचे जाके इस पे क्लिक कीजिएगा, आपका डाउनलोड होने लगेगा। इसको आप डाउनलोड में भी जाकर देख सकते हैं। इसको आप डाउनलोड में भी जाकर देख सकते हैं, आपके ये फाइल मैनेजर में चल गया होगा। देखिए, ये हो गया डाउनलोड, सुनिए, ये हो गया डाउनलोड। तो ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, इस पे आपको वीडियो का कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो आखिर ये लोड करना तो जान गए, और इसे यूज कैसे करें, इसको हम लोग अपने वीडियो में यूज कैसे करें। तो जैसे आप कुछ भी, कौन सा ऐप यूज करते हैं इस तो नहीं पता है एडिटिंग के लिए, जैसे कि आप VN, कैपकट कुछ भी यूज करते हैं। हम चलते हैं जैसे काइन मास्टर में, इस ऐप में जाके हम वीडियो को, सबका अलग अलग तरीका होता है वीडियो एडिट करने का, सबका अलग तरीका होता है वॉइस यूज करने का। तो जाके जैसे कि इसमें जाते हैं, हम अपना एक वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं, एक वीडियो से सिलेक्ट कर लिए हम, ये हमारा वीडियो है। तो जैसे कि हमको यहाँ पे साउंड और ऑडियो डालना है, जाकर यहाँ से और माई फाइल्स पे जाइएगा, फिर यहाँ आ गया, देखिए ये रहा, और यहाँ प्लस के आइकन पर क्लिक करके ऐड कर दीजिएगा, जैसे कि ये हो गया। ये हो गया, और आगे भी लोड करना है तो यहाँ जाइए ऑडियो पे, यहाँ माई फाइल्स पे जाइएगा ऊपर में, फिर यूज कर दीजिए इसको। ये हो गया आपका यूज। तो ये कॉपीराइट फ्री है, इस पे कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, आपका वॉइस बेस सुनिए, इस पे कोई कॉपीराइट आएगा ही नहीं। तो ये काफी हेल्पफुल होने वाला है, जो फनी वीडियो, फनी किसी तरह, किसी कैटेगरी का आपका वीडियो हो और अगर ऐसा फनी मीम चाहिए तो ये काफी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। और ये बस 2 मिनट में आप लोग डाउनलोड करके इसके यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं, आज के लिए इतना ही काफी है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।